राम राम सारे भाइयों ने स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नई गेमिंग वीडियो के अंदर। तो कैसे हैं आप लोग? ये सर्च हो गए। सोनाली का अपना नया 4x4 ये खड़ा और इधर साइड में अपनी ग्रैंड विटारा। तो ये गाड़ी तो आप सभी ने देखी होगी गांव में जो हम चलाते थे इसको। तो ये वो है ग्रैंड विटारा और ये फॉर्च्यूनर। इससे हम पहले कुछ दिन पहले गए थे जंगल में। अभी ये भी यही है और अपनी स्कॉर्पियो। तो ये दोनों गाड़ी अभी गई नहीं है, यहीं पर हैं। और बाकी ये रहा अपना 50-50D और वो रहा अपना 50-75। और ये तो कल लिया था हमने नया, इसकी डिलीवरी ली थी। तो वो वाली वीडियो आप सब एंजॉय कर लेना। एक नंबर वीडियो बनाई है, बहुत ही मस्त। तो फटाफट से इसको लेके चलते हैं बाहर। थोड़ा वैसे ही लेके जाएंगे, काम वाम तो इसमें अभी कुछ कराना नहीं है। तो वैसे ही थोड़ा घुमाने के लिए लेके जाएंगे। और बाकी इसको ले जाने से पहले एक बार आपको ड्रोन शूट से दिखाते हैं सभी। अपना जो ये व्यू है इसको एक बार ड्रोन शूट से दिखाते हैं। तो ड्रोन शूट का एंजॉय लो। देखो भाई यहाँ पे क्या सीन हो गया, भीड़ भाड़ हो गई। क्योंकि देखो नया ट्रैक्टर है तो लोग आ जाते हैं देखने के लिए। तो देखो इतनी भीड़ हो गई। तो बाकी थोड़ा यहाँ पे रुकते हैं और उसके बाद में चलते हैं। फिर अब चलेंगे सीधा घर पे। तो देखो एक बारी भीड़ भाड़ आप लोग।